बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम नासिर गुंदल है। आज गुना ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त जी हम लोग फैसल हिल्स के अंदर मौजूद हैं और फैसल हिल्स की ये आपकी मेन इंट्रेंस है, इस साइड से आ रही है। ठीक है, मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये मेन इंट्रेंस है जी। और अभी जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो ये सामने जो फैसल मरगला सिटी वाली साइड पे फैसल हिल्स का जो रास्ता जा रहा है, जो डबल रोड जा रही है, इसके ऊपर हम लोग जा रहे हैं। और ये फैसल मरगला सिटी के जो रास्ता है मरगला हिल से, वो उसको बना दिया गया है। और मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगा अपने विलास का भी। और माशाल्लाह जी बड़ा खूबसूरत हमने ये विलास का बनाया था। अच्छा जी, कुछ लोग वीडियोस के अंदर रब्ता कर रहे हैं कि जी हम 5 मरले का घर बनवाना चाह रहे हैं फैसल हिल्स के अंदर। इस वक्त बहुत ज़्यादा डिमांड है फैसल हिल्स के अंदर घरों की। तो मोस्ट वेलकम वीडियो। अगर आप घर बनवाना चाह रहे हैं, इंस्टॉलमेंट के ऊपर बनवाना चाह रहे हैं, तो हमारी एक सर्विसेज है जिसमें हम 3 साल की किस्तों पे आपको घर बना के देंगे और पोजेसन घर का 2 साल के अंदर देंगे। तो उसके लिए आप रब्ता कर सकते हैं। और ये विलास जो एग्जेक्टिव विलास हैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस वक्त बिल्कुल आखिरी तकरीबन आप ये समझे कि 85% इनका काम जो है वो हो चुका है। और ये डबल रोड आपकी आगे जो है वो सीधी फैसल मरगला सिटी वाली साइड पे निकल जाएगी। और ये हमारे आगे जी विलास, और बड़ी खूबसूरत लुक इनकी अभी निकल रही है इंशाल्लाह। और साथ साथ जो है वो अभी विज़िट करेंगे अंदर से भी। आज बारिश का भी मौसम है, लेकिन हमारे कारीगर जो हैं वो काम पे अल्हम्दुलिल्लाह लगे हुए हैं। तो इंशाल्लाह जी साथ साथ अभी देखते हैं कहाँ काम कर रहे हैं। वैसे तो बारिश की वजह से कारीगर जो है वो सुस्त भी हो जाते हैं, रुक भी जाते हैं। तो इंशाल्लाह दिखाते हैं जी आपको। ड्राइंग डाइनिंग है, और ड्राइंग डाइनिंग के अंदर ये खूबसूरत जो गोले और इसके अंदर जो है वो खूबसूरत चीज़ें इंशाल्लाह। साथ साथ कोशिश पूरी है कि खूबसूरती जो है ना, देखें अगर क्वालिटी ना हो तो सिर्फ खूबसूरती हो तो कोई मज़ा नहीं आता। यकीन करें, मैं ख़ुद उसके ख़िलाफ़ हूँ। सिर्फ शो शप्पा जो है ना वो नहीं चाहिए। क्वालिटी के साथ अगर शो शप्पा है ना फिर मज़ा है। तो अभी जैसे हमने ये दरवाजे वगैरह बनाए हैं, ये दरवाजे भाई, आप जिन लोगों ने ये विलास लिए हुए हैं ना, आप अपना कारीगर लेके आओ। आप खुद अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है छोड़ दें, आप कारीगर लेके आएँ, वो आके देखें कि दरवाज़ों की क्वालिटी है या नहीं है। बाकी जितना काम हमारा हो रहा है उसकी क्वालिटी हमारी चेक करें। लोग आ चुके हैं जी, और ये देखें बड़ी खूबसूरत पॉलिश, और इसका सैंपल अभी लग चुका है इंशाल्लाह। ये बड़ी खूबसूरत इस साइड से आए, इस साइड से दिखाएँ जी, इस साइड से ये पूरी ऐसे दरवाज़ा दिखाएं इंशाल्लाह जी। ये मुझे ख़ुद ज़ाती तौर पे बड़ा पसंद आया था ये वाला कलर। और इस कलर का ये फ़ायदा है कि जो हमारी बाकी कलर कम्बिनेशन है उसके साथ ये बड़ा मैच कर रहा है। तो इंशाल्लाह ये साथ साथ चीज़ें जो है, ये वाशरूम का दरवाज़ा है, इसका भी इन्होंने लगा दिया है, ये देखें ना। तो इंशाल्लाह जी पसंद आया जी, मुझे भी पसंद आया, आपको भी इंशाल्लाह उम्मीद है पसंद आएगा। अभी इसके ऊपर एक और कोट आपने करना है, जी शाइनिंग आएगी। जी जी, शाइनिंग भी आएगी। अभी एक एंटीक का एक हाथ लगा है इसमें जो ना, अभी सिर्फ एक हाथ जी लगा एक हाथ लगा है इसके लिए ठीक जो ना, है, ये होगा दोबारा इसका जो ना कटाइयाँ होंगी, ठीक है। पुटीनें चेक होंगी, फिर उसके बाद दूसरा हाथ लगेगा, फिर इसके जो ना लेकर और जो ना आर्डन वगैरह लगेंगे इसके लिए। बस फिर ये इसमें ये शाइन जो वगैरह- चीज़ मैंने आपको जी कही जी, थी ये ना, सारी जो ना दोबारा सारी कटिंग दोबारा हाँ इसको मज़ीद जो है आप खूबसूरत करें। जी, जी, बाकी बिल्कुल। इसको थोड़ा शाइन के अंदर लेके आएं, ये तो ठीक अभी है। एक हाथ इसके लगा अंदर हुआ भी है ये देखें ना जी, जी सर जी, एक हाथ लगा, अभी ऐसे ऐसे इसके हाँ 2-3 हाथ लगेंगे, फिर जाके इसकी कंप्लीट होगी इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। चलें जी, बहुत शुक्रिया जी। साथ साथ कुछ वीडियोस हम अटैच कर देंगे। और कोई काम जी दिखाने वाला है? अच्छा, ये जी खूबसूरत एक डिज़ाइन हमारा बन रहा है। ये टीवी लॉन्च के अंदर भी आप इसको जैसे यूज़ करना चाहें, बड़ा खूबसूरत जो है ये हमारा वाल के ऊपर ये डिज़ाइन बनेगा। इसके नीचे जो है लाइटें लगेंगी ऐसे सारी। कितनी लाइटें लगेंगी? अच्छा, जितनी स्टेप्स लगी हुई हैं इसके ऊपर, फिर नीचे यहाँ पे लाइट लगेगी। ज़बरदस्त। चलें जी, इंशाल्लाह साथ साथ वीडियो अलग से भी बना के अपने पेजेस के ऊपर हम लोग अपलोड करते रहते हैं एग्जेक्टिव विलास का। तो आज चूँकि बारिश भी हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे कारीगर भाई जो हैं वो यहाँ पे साइट पे काम कर रहे हैं। तो साथ साथ आपको अपडेट्स देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।